हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मैं आपको थोड़ी साउंड इफेक्ट्स जो कि कॉपीराइट है ऑलरेडी फ्री है वो आपको देने जा रहा हूँ और आपको बताने जा रहा हूँ कि वो कहां से आप लोगों ने डाउनलोड करने। बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर ने इन साउंड इफेक्ट्स को अपनी वीडियो के अंदर लगाकर उसको बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग कर लिया। आप भी इनको डाउनलोड करके अपनी वीडियो के अंदर लगा के अपनी वीडियोस को इंटरेस्टिंग कर सकते हैं। मैं आज आपको बताऊंगा कि किस तरह इनको डाउनलोड करना है। आपको मैं इस डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं देने जा रहा। इस वीडियो को कंप्लीट देखिए, तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों ने इसको कहां से डाउनलोड करना है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई रॉयल्टी नहीं है। ठीक है, वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले तमाम लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करने, इस वीडियो को कंप्लीट देखने और जो नाम आपको जिस साउंड इफेक्ट आपको पसंद है उसका नाम याद रख लेना और आप लोग उनको उस हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। चलते हैं मजीद वीडियो की तरफ। तो जी डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक रख दूंगा, वहां से आप लोग इसे डाउनलोड करके जहां मर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। नो कॉपीराइट, रॉयल्टी फ्री म्यूजिक है, जहां मर्जी यूज करें, आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। तो सारी संगत को दे इजाजत, अल्लाह हाफिज।